जय फ्रेंड गोविंद काटे में आपको बहुत ही स्वागत है। देख सकते हैं टाटा नेक्सॉन डीजल इंजन है जो 4 इसका स्टीयरिंग में गल गया था, ये चेंज हो रहा है। इसका आराम स्टीयरिंग रैक ये सब फ्रेम सब इसका चेंज होगा, रैक और सब चेंज होगा इसका। तो पूरा हमने खोल दिया है, ये सिलेंडर भी हम साइड कर दिया है खोल के। देखिए यहाँ पर रैक लगा रहता है, कुछ नहीं। ये स्टैंड है, इस स्टैंड की सहायता से हमने इसको उतारा है।